नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल गवर्नमेंट एग्जाम पाठशाला में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने बात की थी आयुष्मान भारत योजना के बारे में। अगर आपने हमारे ऐसे के बाकी वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं सुकन्या समृद्धि योजना के बारे में। ये योजना बेटियों की पढ़ाई और उनकी शादी पर आने वाले खर्च को आसानी से पूरा करने के उद्देश्य से लॉन्च की गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत सुकन्या समृद्धि योजना को लॉन्च किया था। बेसिकली ये योजना बेटियों के भविष्य को सुरक्षित करने के लिए चलाई गई है। इस योजना में 10 वर्ष तक की कन्या के लिए खाता खुलवाया जा सकता है और यह 21 वर्ष तक या कन्या की शादी तक जारी रहेगा। यह एक तरह की लॉन्ग टर्म सेविंग स्कीम है जिसमें 15 वर्ष तक बचत राशि जमा की जा सकती है। इस योजना में कम से कम 8 वर्ष तक का लॉक इन पीरियड है। 8 वर्ष तक आप पैसे निकाल नहीं सकते हैं और कन्या के 18 वर्ष के हो जाने पर 50% राशि निकाली जा सकती है। और इस योजना में मिनिमम 1000 रुपए और मैक्सिमम 1.5 लाख रुपए तक जमा कराए जा सकते हैं। और सुकन्या समृद्धि योजना में जमा की गई राशि में इनकम टैक्स नहीं लगेगा और इसमें 8.5 से 9% तक का इंटरेस्ट मिलेगा। और इस अकाउंट को किसी भी शहर या किसी भी ब्रांच में ट्रांसफर किया जा सकता है जहाँ भी कन्या की सुविधा हो। दोस्तों, अब बात करते हैं इसको लिखेंगे कैसे। सबसे पहले तो एक अच्छा सा इंट्रोडक्शन लिखेंगे। इसमें आपको लिखना होगा कि ये योजना है क्या और इस योजना का उद्देश्य क्या है और इसकी शुरुआत कब की गई। चलिए देखते हैं इंट्रोडक्शन। सुकन्या समृद्धि योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का शुभारंभ करते हुए सुकन्या समृद्धि खाता योजना की घोषणा की थी। सुकन्या समृद्धि खाता छोटी बचत योजना है। इस योजना का उद्देश्य लड़कियों को शिक्षित करने और उनका विवाह खर्च मुहैया कराकर उनके सुनहरे भविष्य का निर्माण करना है। दोस्तों, ये तो हुआ आपका इंट्रोडक्शन। अब बात करते हैं मुख्य भाग की। मुख्य भाग में आपका पूरा मैसेज होगा कि इस योजना को लागू करने का उद्देश्य क्या है और इस योजना से फायदा क्या क्या होगा। चलिए देखते हैं मुख्य भाग। बेटी को बोझ न समझें और ना ही उसके जन्म पर निराश हों, क्योंकि बिना बेटी के परिवार का अस्तित्व ही खतरे में पड़ जाएगा। इसी संदेश के साथ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत सुकन्या समृद्धि योजना को लॉन्च किया। यह योजना बेटियों की पढ़ाई और उनकी शादी पर आने वाले खर्च को आसानी से पूरा करने के उद्देश्य से लॉन्च की गई है। दोस्तों, अब बात करते हैं सुकन्या समृद्धि योजना की विशेषताओं के बारे में। सुकन्या समृद्धि खाता किसी भी डाकघर अथवा अधिकृत बैंक शाखा में खुलवाया जा सकता है। बेटी के जन्म के समय या फिर 10 साल की उम्र तक ये खाता खुलवाया जा सकता है। खाता खुलवाने के समय कम से कम 1000 रुपए और एक वित्त वर्ष में अधिकतम 1.5 लाख रुपए जमा करवाने होते हैं। बेटी के 10 वर्ष की आयु पूर्ण करने से पहले खाते का संचालन अभिभावक ही करेंगे, लेकिन इसके पश्चात स्वयं खाता धारक बालिका भी खाते का संचालन अपने हाथ में ले सकेगी। बेटी की उम्र 18 वर्ष होने पर आप जमा राशि का 50% बेटी की शिक्षा अथवा शादी के लिए निकलवा सकते हैं। ऐसा इसीलिए किया गया है कि अभिभावक बेटी की शादी 18 साल से पहले ना करें। खाते में जमा संपूर्ण राशि और ब्याज की रकम को खाते के 21 साल होने पर निकाली जा सकती है। यहाँ पे दोस्तों एक अच्छा सा स्लोगन डाल देते हैं, लड़की को बचाओ मानव जाति को बचाओ। दोस्तों, ये तो हुआ आपका मुख्य भाग। अब बात करते हैं कंक्लूजन यानी निष्कर्ष की। सुकन्या समृद्धि खाता भारत सरकार की ओर से एक और स्वागत कदम है। भारत सरकार के ईमानदार प्रयासों के बावजूद भारत में लिंगानुपात अभी भी एक गंभीर चिंता है और यह देश के पिछड़ेपन को दिखाता है। यह सराहनीय है कि भारत सरकार गर्ल चाइल्ड की ओर लोगों की मानसिकता को बदलने के लिए कदम उठा रही है। अगर हमें महिलाओं के लिए एक सुरक्षित स्थान बनाना है तो हमें लिंग असंतुलन को ठीक करना होगा। दोस्तों, यहाँ से आपका ऐसे कंप्लीट होता है। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।